भाई छोटा सा बच्ची आया है सामान लेने के लिए, लेकिन इसको दिख ही नहीं रहा है। कितना क्यूट लग रहा है। ये आवाज कहाँ से आ रही है? इधर खड़ी है तेरी नानी। अरे ओ भाई एक बिस्किट का पैकेट दे दे रे। अरे यार ये आवाज यहाँ कहाँ से आ रही है? पक्का है इधर देखना अभी ना। अरे क्या मेरा सर फोड़ लूं? ये भिखारी इधर देख। फिर आवाज आ रही है? इधर देख चोटे, इधर खड़ी है तेरी अम्मी। एक बिस्किट का पैकेट है कुत्ते के बच्चे। ये सच में अंडा था। पता है कितनी उंगलियां खाओ। ये ले। चिल्ला मत रे। ला पैसे दे। ये बका चोर खा के आ रहा है। इतनी सी इतना बोलती है? इज्जत से बात कर तेरी